हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था मैं कैसे टायर चेंज किया, और मेनवाइल मैंने 50-60 किलोमीटर गाड़ी चलाया और एक बार मैं फ्यूल इकोनॉमी भी टेस्ट किया। तो आज वही थोड़ा डिस्कस करेंगे इसका क्या रिज़ल्ट है, और टायर प्रेशर के बारे में भी मैं थोड़ा बात करूंगा इस वीडियो में। तो अभी तक आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, कल मैं करीब 27 किलोमीटर गाड़ी चलाया। प्योरली सिटी में चलाया था मैंने गाड़ी। तो मुझे एमआईडी में कल 17.2 ऐसा कुछ मिला था। पार्किंग करने के वक्त ये 17 हो गया। तो मेरे ख्याल से ये 17 का माइलेज काफ़ी अच्छा है सिटी ड्राइविंग कंडीशन में। क्योंकि मेरा पहले जो 175/60 R15 टायर था, उसमें भी मैं 15 to 17 ऐसा मुझे माइलेज मिलता था। तो कल मैं सिर्फ अकेले ही गाड़ी चला रहा था और गाड़ी में एसी ऑन था जब मैं ये टेस्ट कर रहा था। दोस्तों, ये TireSize.com का टायर प्रेशर कैलकुलेटर है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। तो यहाँ से मुझे पता चला था क्या टायर प्रेशर रखना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो OEM टायर है, यहाँ पे मैंने प्रेशर लिखा हूँ 30 PSI है। मैं एक्चुअली 175/60 R15 जो टायर था उसको मैंने OEM के हिसाब से कंसीडर नहीं किया। ये जो नॉर्मल 14 इंच का टायर आता है टाटा टियागो में, उसी को मैंने OEM कंसीडर किया। तो इसमें आप देख सकते हैं 175/65 R14 टायर का लोड रेटिंग है 82 एंड 30 PSI है इसका प्रेशर। और मैंने टारगेट टायर रखा हूँ 185/60 R15। इसका लोड रेटिंग है 88। इसमें 84 भी अवेलेबल है, बट मैंने जो अपोलो अमेजर का टायर ख़रीदा, अपोलो अमेजर 4G लाइफ, उसमें 88 स्पीड रेटिंग आता है। तो यहाँ पे रिकमेंडेशन है 29 PSI। टायर प्रेशर कैलकुलेशन का यहाँ पे जो लिंक है TireSize.com का, इसमें मैंने क्यों 175/60 R15 टायर नहीं रखा था, क्योंकि अगर मैं उसको OEM कंसीडर करता तो जो टारगेट टायर है उसमें टायर प्रेशर मुझे थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता था। दैट इज़ अराउंड 33 या 34 PSI। और मैं पिछले वीडियो में बताया था कि जहाँ मैं टायर चेंज किया वहाँ पर 33 PSI नाइट्रोजन डाला था। वो शायद थोड़ा गलत इन्फॉर्मेशन था। मैं बाद में चेक किया तो मैंने देखा उसमें 31.5 PSI ऐसा कुछ टायर प्रेशर डाला है। शायद मैंने ठीक से देखा नहीं और मुझे लगा वो 33 PSI डाल रहा है। तो 33 PSI डाल के जब मैं चला रहा था मुझे वैसा कुछ दिक्कत नहीं हुई थी। बट मेरा एक दोस्त है जिनके पास टियागो JTP है, और टियागो JTP में भी ये सेम 185/60 R15 टायर आता है। तो मैंने उनको पूछा कि उसमें क्या टायर प्रेशर रखते हैं। तो उन्होंने बताया कि उनका JTP में 30 PSI चारों टायर में देना पड़ता है। और बाद में मैंने यहाँ पे चेक किया, यहाँ पे हालांकि 29 PSI दिखा रहा है, दैट इज़ फॉर रियर टायर। और फ्रंट टायर के अगर हम देखेंगे, फ्रंट टायर में नॉर्मल टियागो में 32 PSI का रिकमेंडेशन है। तो उसमें अगर देखेंगे तो इसमें आएगा 31 PSI ऐसा कुछ। तो एट द एंड मैंने 30.5 PSI ऐसा कुछ प्रेशर मैंने चेंज किया, और मैं चलाया भी और फ्यूल इकोनॉमी भी चेक किया, तो उसे मुझे ठीक ठाक ही लगा। और एक बार मैंने 34 PSI भी डाला था। तो 34 PSI में राइडिंग थोड़ा बम्पी लग रहा था मुझे, जो कि उतना अच्छा नहीं था। तो यही है टायर प्रेशर के बारे में इंफॉर्मेशन। अगर आप इस 185/60 R15 में चेंज करते हैं तो मेरे ख्याल से 30 to 32 PSI, मतलब 30, 31, 32 इस रेंज में टायर प्रेशर रखना ही सही रहेगा। अगर वेदर बहुत गर्म होता है तो आई विल रिकमेंड 30 PSI इन दैट केस। थर्टी वन।
तो दोस्तों टायर प्रेशर थोड़ा बहुत वेरी करता है। मैं कल जब हवा डाला था तो उसमें 30.5 और 30.7 ऐसा कुछ दिखा रहा था। तो शायद एनवायरनमेंट का टेम्परेचर चेंज होने की वजह से अब ये 31 दिखा रहा है। बट एज आई सेड कि 30, 31 और 32 यही इसका ठीक ठाक प्रेशर रहेगा। और मैंने ये चलाया और फ्यूल इकोनॉमी भी चेक किया तो इससे मुझे ठीक ठाक ही लगा। तो फ्रेंड्स आज मेरा वाइफ गाड़ी चला के देखेंगे। मैंने टायर चेंज किया तो उनको कैसा लग रहा है। हालांकि वो गाड़ी चलाना सीख रही है तो देखते हैं आगे चल के। फुल टच टायर खोलो। রেকর্ড হচ্ছে ওখান অনেক হয়ে যাচ্ছে একটু অ্যাক্সিলারেট করতে তো অনেক হয়ে যাচ্ছে কই অনেক হচ্ছে ছাড়ো রেস করো বেশি বাঁ দিকে যাও না ইয়ে আছে পাথর আছে ব্রেক ব্রেক নিউট্রাল নিউট্রাল चलो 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 রেস করো রেস করো করো রেস ঘোরাবে তো হ্যাঁ এদিকে ঘোরাবো ডান দিকে রেস করো রেস করো রেকর্ডিং হচ্ছে ওখান হ্যাঁ রেস করো দুই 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 হ্যাঁ চলো সোজা তিন নিউট্রাল তো ধরছিলি নাকি এটা না তাহলে খুললো কি করে এটা দিয়েছে এদিকে যাবে না তো এদিকে তো ইয়ে হচ্ছে না চলো রেখে তো চলো একাই রাখো হালকা হালকা চলো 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 রেস করো রেস রেস গাড়ি থেমে যাচ্ছে মনে রেস হবে রেস করে দুই করে দাও রেস করো হ্যাঁ ওখানে গিয়ে দাঁড়াবে অটো আসছে হ্যাঁ নিউট্রাল হ্যাঁ ব্রেক ব্রেক হ্যাঁ একে করো রেস একটু রেস করো গাড়ি একদম থেমে যাচ্ছে রেস করো গাড়ি থেমে গেলে রেস করতে হবে তুমি তো দাঁড়াতে চাইছো না ওখানে না রেস করে দুই করে দাও হ্যাঁ রেস করো ওখানে আবার স্লো করে একে করবে আরেকটু আগে স্লো করে একে করতে হতো থেমে যাও সাইকেলটা যা নিউট্রাল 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 একে করো আমার পরে নিউট্রাল না সাথে নিউট্রাল পরে নিউট্রাল করে দাও গিয়ার ক্লাচ ধরো ক্লাচ ছেড়ে দিয়ে তুমি গিয়ারে দিয়ে ক্লাচ চাচ্ছ কেন পুরোটা ভুলে গেলে নাকি না ক্লাচ ছাড়ো একে আছেই একটু অ্যাক্সিলারেট করতে হ্যাঁ অ্যাক্সিলারেট একটু করতে হবে গাড়ি সার্ভিস আছে না হ্যাঁ জায়গাটা কম না আমার জন্য গন্ডগোল হচ্ছে না রেস করে দুই থাক থাক এখানে অত এ করে কিছু নাই চলো চলো স্টপ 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 হালকা রেস করো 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 ঢুকা ওদিকে তাকিয়ে থেকো না চলো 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 রেস করো হ্যাঁ ওইখানে গিয়ে দাঁড়াবে ওই যে ইটটার কাছে দুয়ে করো এখন তো দাঁড়াতে বললে ও তো দূরে গিয়ে দাঁড়াতে বললাম फुल क्लच न्यूट्रल हाँ ब्रेक करलाम हाँ चलो क्लच चले तो दोस्तों मेरे वाइफ जो गाड़ी चलाना सीख रही है वो थोड़ा बहुत गाड़ी चलाया आपने देख ही लिया उनको लग रहा है कि गाड़ी का पिकअप शायद थोड़ा ज़्यादा हो गया है हालांकि वो बहुत दिन पहले 4-5 दिन गाड़ी प्रैक्टिस किया ट्रेनिंग स्कूल अभी गया नहीं
क्योंकि मैं सोच रहा था ट्रेनिंग स्कूल में भेजने के लिए, बट इन द मीन टाइम लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। तो उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ मेरे इस गाड़ी पे ही हाथ लगाया और किसी गाड़ी पे ड्राइविंग नहीं किया। बाद में मैं उनको ट्रेनिंग स्कूल भेजूँगा, प्रॉपर ट्रेनिंग वहाँ पे हो गई। और उनको लग रहा है कि गाड़ी का पिकअप थोड़ा बढ़ गया है, थोड़ा एक्सीलरेट करने से ही बहुत ज़्यादा गाड़ी चल रहा है, ऐसा उनको फ़ील हो रहा है। हो सकता है गाड़ी रिसेंटली सर्विस हुआ इसकी वजह से, और इनका टायर प्रोफाइल अपग्रेड हुआ इसके वजह से भी ये हो सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा आज का ये वीडियो, आप कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। माय नेम इज़ अभिषेक एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।